कालिया इस डॉल को उठाने के लिए जाता है, लेकिन भीम कालिया से पहले जाकर इस डॉल को उठा लेता है, जिससे कालिया गुस्सा हो जाता है और भीम का पीछा करने लगता है। लेकिन भीम इस हाथी के पीछे जाकर यहाँ इस लड़की को ढूंढने लगता है, क्योंकि ये डॉल किसी और का होता है। सभी तरफ इस लड़की को तलाश करता है, पर लड़की कहीं नहीं दिखा देती, जिससे भीम उदास हो जाता है। लेकिन तभी इसकी नजर पड़ती है उस लड़की की तरफ। लड़की हाथी पर बैठकर जा चुकी थी, लेकिन भीम इस डॉल को देना चाहता था, इसलिए उस तरफ जाता है। हाथी काफी दूर जा चुकी होती है, इसलिए भीम दिमाग लगाता है और यह हाथी का मालिक सोया हुआ होता है, इसलिए हाथी इसके लेकर जाने लगता है। लेकिन हाथी के मालिक की नींद टूटती है, तो इस हाथी की तरफ भागता है और अपने हाथी को बचाने लगता है। लेकिन भीम इस डॉल को देने के लिए हाथी को बहुत स्पीड से भीम भगा रहा होता है, क्योंकि ये लड़की तक पहुंचना चाहता था, पर ये लड़की तक पहुंच कर उसे डॉल दिखा देता है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।